वाई कट पे एल कुंदे का पंच कटिंग हो रहा है। एल कुंदा से मतलब है ये वाला, तो इसका पंच कटिंग हो रहा है। इसकी डाई बनानी है हमारे को। पंच कंप्लीट होने के बाद अभी इसका माल निकाल के माल कटवा लेते हैं, फिर प्रोसेस में लेते हैं इसकी डाई।